Good morning everyone and welcome to the class. Today we are going to start a new chapter in civics. The name of the chapter is Rural Livelihoods and it is chapter number 8. And under this chapter we will discuss different types of rural livelihoods. When we were discussing chapter 1, that was understanding diversity. Under that chapter we have discussed that in India diversity exists, all kind of diversity, cultural diversity, then social diversity, not only this, the geographical diversity is also existing, like the geographical condition of Ladakh and Kerala. We have discussed, we have compared the geographical condition of these two regions of the country, and then we have seen ki how the geographical condition impact the life of the people. So according to the geographical conditions, people do jobs in order to earn their livelihood. So in this chapter we will discuss what rural people do in order to earn their livelihood. And we will see that there are different types of activities which are done by the rural people, and in this discussion we will also see that the rural people gets equal opportunity or not when they are going to earn their livelihood, when they are going to do different types of jobs and economic activities. Are they getting equal opportunities or not? And we will also discuss the similarities between different livelihoods and what are the problems people face in a particular livelihood. Okay, so the chapter, your chapter starts with the description of a particular village, and the name of the village is Kalpattu. Okay. Kalpattu, Kalpattu. This village is in Tamil Nadu. Okay, so I am going to start the chapter. Kalpattu is a village that is close to the sea coast in Tamil Nadu. Okay, it's a village in Tamil Nadu and it is close to the sea coast. Okay. People here do many kinds of work. In the village, people do different kinds of work. As in other villages, here too, there is non-farm work such as making baskets, utensils, pots, bricks, bullock carts, etc. So, what we find that in this village, people do some non-farm activity, some non-farm work. What do you mean by non-farm work? Non-farm work are those works which are not related to farming activity. In village, we see the prime activity, the prime economic activity is farming. है ना? जो गांव के लोग होते हैं, people who live in village. Mostly their prime occupation is farming, but other than farming people do other works also. The work which are not associated with farming activities are known as non-farming activities. Okay, jab hum farming ka kaam karte hain wo farming activity mein aata hai, aur jab hum farming ke alawa other work karte hain jaise basket making, बुलक कार्ट मेकिंग, ये सब क्या है, दीज आर नॉट एसोसिएटेड विथ द फार्मिंग एक्टिविटी, सो दीज आर कॉल्ड नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज. ओके, सो व्हाट वी फाइंड दैट इन Kalpattu विलेज पीपल आर एंगेज्ड इन सम नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज. And what are the examples given in about the non-farming activities? It is making basket,
utensils, making baskets, utensils, pots, bricks, bullet cart, ये सारी जो activities हैं ये non-farming activities में आते हैं. Okay. So there are people who provide services such as blacksmith, nurses, teachers, washermen, weavers, barbers, cycle repair mechanics, and so on. So what we see, there are some people who are engaged in non-farming activities, जो कि अपना काम करते हैं, जैसे utensil बना रहे हैं, pots बना रहे हैं, bullet carts बना रहे हैं. Other than this, there are some people who provide service to the people. जो villagers हैं, उनको वो अपनी service देते हैं. What kind of service? Like the service of a blacksmith. Blacksmith जो है, वो अपना काम करके लोगों को serve करता है और अपनी livelihood earn करता है. Likewise, nurses हैं, teachers हैं, washermen हैं, weavers हैं. All these are सर्विस प्रोवाइडर जो कि लोगों को पीपल को सर्विस देते हैं. ओके सो अदर देन दिस नॉन फार्म एक्टिविटीज देयर आर ऑल्सो सर्विस प्रोवाइडर जो कि हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं. विदाउट दीज सर्विसेज आवर लाइफ विल बी वेरी डिफिकल्ट. ओके सो हु आर द सर्विस प्रोवाइडर, कौन हमें सर्विस देते हैं? जैसे ब्लैकस्मिथ है, देन टीचर, देन नर्स, वॉशरमैन, सो दीज आर द पीपल who are there to serve the people of the village in order to earn their livelihood. There are also some shopkeepers and traders. Other than these farm non-farming activities, service provider, we see that there are some shopkeepers also and traders, people who own shops, है ना, और उन शॉप्स में वो डिफरेंट यूटिलिटी की चीज़ें जो है वो सेल करते हैं, ग्रोसरी सेल करते हैं. देन देयर आर पीपल हु आर ट्रेडर्स जो कि ट्रेडिंग का काम करते हैं, यहाँ से चीज़ें परचेज करते हैं, गांव की चीज़ें, विलेज में जो चीज़ें होती हैं, है ना, प्रोड्यूस होती हैं या बनती हैं यहाँ पर, उनको लेकर के परचेज करके दे गो टू डिफरेंट प्लेसेस, फिर वहाँ सेल करते हैं और फिर जो डिफरेंट प्लेसेस हैं वहाँ से चीज़ों को लेकर के यहाँ गांव आते हैं, यहाँ पे सेल करते हैं. तो कलपट्टू विलेज में और कौन है? ट्रेडर्स एंड शॉपकीपर्स आर ऑल्सो देयर. दे आर ऑल्सो देयर टू अर्न देयर लाइवलीहुड. ट्रेडर्स एंड शॉपकीपर्स. In the main street, which looks like a bazaar. Okay, now there is a description of the main street of the Kalpattu village. Okay, the main street looks like a bazaar. You will find a variety of small shops. अगर हम उसके main street में जाते हैं Kalpattu village के, तो हमको बहुत सारे shops नजर आते हैं. Okay, like tea shops, grocery shops, barber shop, क्लोथ शॉप, अ टेलर, टू फर्टिलाइजर एंड शीड शॉप्स. तो ऑल दीज शॉप्स आर देयर इन द स्ट्रीट. ओके सो दे आर द शॉपकीपर्स. वहाँ पर जो लोग हैं शॉप्स में, दे आर द शॉपकीपर्स. दे सेल सो मेनी आइटम्स टू द पीपल एंड वॉट एवर प्रॉफिट दे आर गेटिंग, दैट इज देयर सोर्स ऑफ लाइवलीहुड, है ना.
तो क्या चीज़ की शॉप हमें नज़र आते हैं, हमें शॉप जो नज़र आते हैं वो ग्रॉसरी का शॉप है, देन बारबर का शॉप है, देन क्लॉथ शॉप है, टेलर भी है और फर्टिलाइज़र और शीट के शॉप्स भी हैं। ओके, टी शॉप भी है जहाँ पर लोग बैठ के चाय पीते हैं, है ना। देयर आर फोर टी शॉप्स विच सेल टिफिन, फोर टी शॉप्स हैं जहाँ पर टिफिन भी मिलता है। लाइक देर आर सम पीपल हु आर नॉट एबल टू प्रिपेयर फूड एट देयर होम, है ना, बिकॉज दे आर लिविंग अलोन, तो उनको सारी फैसिलिटीज़ घर पे नहीं है कि वो खाना बना सके। तो उस कंडीशन में क्या होता है, ऐसे जो लोग होते हैं दे गेट टिफिन सर्विस ऑल्सो फ्रॉम दीज टी शॉप्स। ओके, तो वहाँ पे फोर टी शॉप्स है जहाँ पर टिफिन भी मिलती है, सच एज इडली, डोसा, उपमा इन द मॉर्निंग एंड स्नैक्स लाइक वाडाई, वोंडा, मैसूर पाक इन द इवनिंग। तो ये जो है फूड आइटम्स भी बनाते हैं। ओके, मॉर्निंग में दूसरा कुछ और इवनिंग में दूसरा कुछ, इवनिंग में स्नैक्स के आइटम हुए और मॉर्निंग में जो चीज़ें हमें खाने के लिए चाहिए, है ना, लंच के लिए जो होती है वो चीज़ें मिलती हैं। ओके, एंड व्हाट वी सी दैट नियर द टी शॉप्स इन अ कॉर्नर लिव्स अ ब्लैक स्मिथ फैमिली, जहाँ पर टी शॉप है उसके ही पास में कॉर्नर में एक ब्लैक स्मिथ की फैमिली रहती है। ओके, हुज होम सर्व्स एज देयर वर्कशॉप, तो ये जो ब्लैक स्मिथ की जो फैमिली है उनका जो घर है दैट होम वर्क एज वर्कशॉप, उसी में वो अपना काम करते हैं, अपने घर को ही उन्होंने वर्कशॉप बनाया है, घर में ही वो काम करते हैं। एंड व्हाट वी सी दैट नेक्स्ट टू देयर होम इज अ साइकिल हायर एंड रिपेयर शॉप, और जैसे ही ब्लैक स्मिथ का घर जब ख़त्म होता है तो वहाँ पर फिर क्या है, एक साइकिल हायर एंड रिपेयर का शॉप है जहाँ से हम साइकिल खरीद भी सकते हैं और रिपेयरिंग भी करा सकते हैं। ओके, सो टू फैमिलीज अर्न अ लिविंग बाय वॉशिंग क्लोथ्स, वहीं पर वॉशरमैन भी है, दो फैमिलीज हैं वॉशरमैन के जो कि क्लोथ वॉश करके अपनी लाइवलीहुड अर्न कर रहे हैं। देर आर सम पीपल हु गो टू द नियर बाई टाउन टू वर्क एज कंस्ट्रक्शन वर्कर्स एंड लॉरी ड्राइवर्स, तो वट वी सी कि देर आर ऑल्सो सम पीपल हु यूज टू गो टू अदर विलेजेस, यूज टू गो टू नियर बाई टाउन, नॉट अदर विलेजेस, दे गो टू नियर बाई टाउन, क्योंकि टाउन्स में क्या होती है कि बहुत सारे काम चलते रहते हैं, कंस्ट्रक्शन वर्क चलते होते हैं, तो टाउन्स में जब वो जाते हैं तो वहाँ पर कंस्ट्रक्शन वर्क जो भी चल रहा होता है वहाँ पर वो काम करते हैं, वहाँ पर वो वर्कर का काम करते हैं, लेबर का काम करते हैं, एंड दे ऑल्सो वर्क एज लॉरी ड्राइवर्स, क्योंकि जो टाउन्स होते हैं उसमें ट्रांसपोर्टेशन की सिस्टम काफ़ी डेवलप्ड होती है, वहाँ पर लॉरी चलती है सामान का एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसपोर्टेशन करने के लिए, तो दे ऑल्सो वर्क एज लॉरी ड्राइवर्स। ओके, सो ऑल दीज एक्टिविटीज, इकोनॉमिक एक्टिविटीज आर डन बाय द पीपल इन ऑर्डर टू अर्न देयर लाइवलीहुड, है ना। द विलेज इज सराउंडेड बाय लो हिल्स। ओके, नाउ वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द स्ट्रीट ऑफ द विलेज, कि जो स्ट्रीट मेन स्ट्रीट है जिसको हम बाजार भी कहते हैं, उस स्ट्रीट का क्या डिस्क्रिप्शन था, वहाँ पर किस तरह से डिफरेंट शॉप्स थे, देन ब्लैक स्मिथ की फैमिली थी जो कि उसका घर ही वर्कशॉप था, देन वहाँ पर वॉशरमैन की भी फैमिलीज थी, और ये सब कुछ देखने के बाद नाउ वी आर सीइंग अबाउट द विलेज, कि जो कल्पट्टू विलेज है उस विलेज में कैसा है, वो विलेज उसकी जियोग्राफिकल फीचर्स क्या है। ओके, सो वी सी कि द विलेज इज सराउंडेड बाय लो हिल्स, विलेज जो है वो चारों तरफ से लो हिल्स से सराउंडेड है, बहुत बड़े माउंटेन नहीं है, छोटे माउंटेन से छोटा क्या होता है, हिल, है ना, वी हैव डिस्कस्ड अबाउट इट इन द जियोग्राफी द डिफरेंस बिटवीन हिल एंड माउंटेन, तो ये चारों तरफ है स्मॉल हिल से सराउंडेड है। ओके, एंड पैडी इज द मेन क्रॉप दैट इज ग्रोन इन इरीगेटेड लैंड्स,
पैडी क्या है, सबसे इम्पोर्टेंट क्रॉप यहाँ की पैडी है. पैडी क्या होता है, जो राइस की जो हम कल्टीवेशन करते हैं उसको पैडी कहते हैं. ओके, धान जिसको हम हिंदी में धान कहते हैं, जिससे कि राइस निकलता है ना. तो राइस की जो कल्टीवेशन है, पैडी की जो कल्टीवेशन है, वही यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट क्रॉप है ना. अगर फार्मिंग एक्टिविटीज़ को हम देखें तो सबसे इम्पोर्टेंट क्रॉप क्या है, राइस है. मोस्ट ऑफ द फैमिलीज अर्न अ लिविंग थ्रू एग्रीकल्चर, और ज़्यादातर जो फैमिलीज हैं वो एग्रीकल्चरल एक्टिविटी से ही अपनी लाइवलीहुड अर्न करती है. हियर आई वुड लाइक टू से, इफ यू आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ लाइवलीहुड, आई एम टेलिंग यू, लाइवलीहुड का मतलब ये होता है कि जब हमको अपनी लाइफ के जो बेसिक नीड्स हैं, है ना, लाइफ के कुछ बेसिक नीड्स होते हैं, जैसे फूड होती है, देन क्लोथ होता है, हाउसिंग होती है, एजुकेशनल हमारे कुछ फैसिलिटीज़ हमको मिलनी चाहिए, एजुकेशनल नीड्स होते हैं हमारे, मेडिकल केयर होनी चाहिए. तो ये सारे जो हैं ये हमारे बेसिक नीड्स में आते हैं, और इन ऑर्डर टू फुलफिल ऑल दीज बेसिक नीड्स वी नीड मनी. कैसे हम अपने बेसिक नीड्स को पूरा करेंगे, हमारे फूड से रिलेटेड नीड है, हमारे क्लोथिंग की नीड है, हमारे हाउसिंग की नीड है, हमको एजुकेशन लेने के लिए हमको स्कूल जाना है, अगर हम बीमार पड़ते हैं तो हमको डॉक्टर के पास जाना है, तो इन सब चीज़ों के लिए क्या चीज़ की ज़रूरत होती है, वी नीड मनी. तो ये जो मनी की रिक्वायरमेंट होती है, ये मनी हमें कैसे मिलता है, इस मनी के लिए हम क्या करते हैं, हम कुछ ना कुछ काम करते हैं, है ना, कुछ ना कुछ हम वर्क करते हैं, जॉब करते हैं, कुछ भी करते हैं, सो दैट हम मनी अर्न कर सकें. तो ये जो मनी हम अर्न करते हैं इन ऑर्डर टू फुलफिल द नीड्स ऑफ आर लाइफ, इसी को हम लोग लाइवलीहुड कहते हैं. ओके, जैसे कि हमने अभी तक जो डिस्कस किया कि वहाँ पर बहुत सारे लोग नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़ कर रहे हैं कल्पट्टू विलेज में, लाइक दे आर मेकिंग बास्केट, यूटेंसिल, पॉट्स, बुलक कार्ट, तो ये सब कुछ वो क्यों कर रहे हैं, क्योंकि वो जो कुछ भी बना रहे हैं, मान लो उन्होंने बास्केट बनाया, तो बनाने के बाद वो क्या करते हैं, वो उसको सेल करते हैं. सेल करने से क्या होता है, उनको पैसे मिलते हैं, और उस पैसे से वो क्या करते हैं, अपने जो लाइफ की नीड्स है उसको वो पूरा करते हैं. इसी तरह से जो सर्विस प्रोवाइडर है, लाइक ब्लैक स्मिथ है, कॉबलर है, वो क्या करते हैं, वो हमारे हमें सर्विस देते हैं, उस सर्विस के बदले में हम उनको पैसे देते हैं, और उस पैसे से उनकी लाइवलीहुड चलती है, उनकी लाइफ चलती है, है ना. तो लाइकवाइज टीचर है, नर्स है, वो भी कहीं जहाँ कहीं भी काम करते हैं, वर्क करते हैं, तो उस वर्क के बदले में उनको पैसे मिलते हैं, जिसको हम सैलरी कहते हैं, और उस पैसे से फिर वो उनके अपने लाइफ के जो नीड्स हैं उसको वो कंप्लीट करते हैं, उसको वो फुलफिल करते हैं. तो दीज आर लाइवलीहुड्स, है ना. लाइवलीहुड का मतलब वही होता है कि हम अपने लाइफ के जो बेसिक नीड्स हैं उसको हम फुलफिल करने के लिए हमको मनी की नीड होती है, और उस मनी के लिए हम जो कुछ भी करते हैं काम, उसको ही हम लाइवलीहुड कहते हैं. ओके, एंड कल्पट्टू विलेज का जो स्ट्रक्चर हम देख रहे हैं कि वो चारों तरफ से क्या है, हिल से घिरा हुआ है, और यहाँ पर पैडी जो है वो मेन क्रॉप है, और फार्मिंग जो है दैट इज़ द मेन एक्टिविटी ऑफ द पीपल. लोगों का सबसे इम्पॉर्टेंट काम क्या है, कल्टीवेशन करना. ओके, देर आर सम कोकोनट ग्रोव्स अराउंड. अदर देन दिस पैडी, कोकोनट ग्रोव्स इज ऑल्सो देयर, बिकॉज ये कोस्ट के पास है काफ़ी, तो कोस्टल जो भी, बिल्कुल कोस्टल नहीं है बट कोस्ट के पास है, बिकॉज ऑफ दैट व्हाट हैपेंस कि जो क्लाइमेट है दैट इज सुटेबल फॉर कोकोनट. तो कोकोनट ग्रोव्स भी है वहाँ पे, और अदर देन दैट कॉटन, सुगर केन एंड प्लांटेन आर ऑल्सो ग्रोन. पैडी के अलावे वहाँ पर कॉटन भी ग्रो होता है, सुगर केन भी होता है, एंड प्लांटेन इज बनाना, बनाना की भी क्रॉप कल्टीवेशन होती है. ओके, एंड मैंगो ऑर्चर्ड इज ऑल्सो देयर. तो दीज आर मेन क्रॉप पैडी है. पैडी के अलावे भी कुछ अदर फार्मिंग एक्टिविटी में कुछ अदर क्रॉप्स भी है, कुछ अदर चीज़ें भी हैं जिनका कल्टीवेशन हो रहा है, जैसे कॉटन है,
देन सुगर केन है एंड मैंगो ऑर्चिड भी है और प्लांटिंग भी होते हैं और कोकोनट ग्रोव्स भी हैं. ओके एंड लेट अस नाउ मीट सम पीपल हु वर्क इन द फील्ड्स इन कल्पट्टू. नाउ वी विल सी पर्टिकुलर पीपल हु आर वर्किंग इन द फार्म्स ऑफ द कल्पट्टू विलेज. है ना, कल्पट्टू विलेज में जो फार्मर्स हैं उनसे अब हम मिलेंगे. ओके एंड सी व्हाट वी कैन लर्न अबाउट फार्मिंग फ्रॉम देम. एंड हम लोग देखेंगे कि उनके एक्टिविटीज़ को समझेंगे जानेंगे एंड वी विल ट्राई टू लर्न समथिंग अबाउट द फार्मिंग एक्टिविटीज़ फ्रॉम देम. ओके सो द फर्स्ट पर्सन टू होम वी आर गोइंग टू मीट इज तुलसी. All of us here work on Rama Lingam's land. It is the story of Tulsi from her own voice. वो खुद कह रही है अपनी story, वो खुद बता रही है. Okay? All of us, us means Tulsi is saying about herself and other farmers who are like her. है ना, उसके जैसे जो other farmers हैं उनकी बात वो कर रही है और अपनी बात कर रही है. तो दे ऑल वर्क इन द रामालिंगम्स लैंड. ओके रामालिंगम जो है ही इज ऑल्सो फार्मर एंड दे आर ऑल्सो फार्मर. तुलसी एंड अदर फार्मर्स दे ऑल वर्क इन द फील्ड ऑफ रामालिंगम. ही हैज़ 20 एकर्स ऑफ पैडी फील्ड्स इन कल्पट्टू. सो व्हाट वी सी कि जो रामालिंगम है रामालिंगम इज अ बिग फार्मर, बहुत बड़ा फार्मर है वो. क्यों? क्योंकि उसके पास 20 एकर्स जो है वो पैडी फील्ड के लैंड है. उसके पास 20 एकर्स ऑफ यस 20 एकर्स ऑफ पैडी फील्ड्स. रामालिंगम हैज 20 एकर्स ऑफ पैडी फील्ड इन कल्पट्टू एंड तुलसी इज सेइंग दैट इवन बिफोर आई वाज मैरिड आई यूज्ड टू वर्क ऑन पैडी फील्ड्स इन माय पेरेंटल विलेज. तो व्हेन सी वाज अनमैरिड सी यूज्ड टू लिव विथ हर पेरेंट्स इन अनदर विलेज. इन दैट विलेज ऑल्सो सी यूज्ड टू वर्क इन पैडी विलेज पैडी फार्म्स. है ना, and after getting married when she came to this Kalpattu village, in this village also she is doing work in paddy fields. I work from 8:30 in the morning till 4:30 in the evening. So what is the working hour of Tulsi is 8:30 am mein uska kaam start hota hai and she work till 4:30 pm. okay and Karuthamma Ramalingam's wife supervises us. So when she works her work is also supervised. And who is the supervisor? The supervisor is the wife of Ramalingam and the name of the wife of Ramalingam is Karuthamma. Okay, Karuthamma is the wife of Ramalingam. Okay? वो सुपरवाइज करती है कि दे आर डूइंग द वर्क प्रॉपरली और नॉट, दे आर रीचिंग द फील्ड टाइमली और नॉट, दे मस्ट वर्क अप टू 4:30. तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो थरुअम्मा जो हैं वो सुपरवाइज करती हैं. ओके सो नाउ अगेन तुलसी इज कंटिन्यूइंग हर स्टोरी. दिस इज वन ऑफ द फ्यू टाइम्स इन द ईयर दैट आई फाइंड रेगुलर वर्क. सो वी आर विद दिस whatever Tulsi is saying, through this we will try to know the problems.
एक तो हम देख रहे हैं क्या इसकी वर्किंग आवर, वर्किंग आवर जो है वो बहुत ज़्यादा है, बिकॉज ही सी इज वर्किंग फ्रॉम 8:30 to 4:30, तो इतना लंबा टाइम वो काम कर रही है। एंड देन अनदर प्रॉब्लम अब हमें क्या नज़र आ रही है कि तुलसी सेइंग कि दिस इज़ द टाइम, अभी का जो समय है बस यही वो टाइम है जबकि उसको रेगुलर वर्क मिलता है। इट मीन्स कि तुलसी इज़ नॉट इंगेज्ड इन इकोनॉमिक एक्टिविटीज थ्रू आउट द ईयर, पूरे साल उसको काम नहीं मिलता है, साल में कुछ ही टाइम होते हैं जबकि उसको रेगुलर काम मिलता है। अदर टाइम्स जो होते हैं सी डज नॉट गेट एनी वर्क एंड सी इज नॉट एबल टू अर्न एनी मनी, एंड इन दैट सिचुएशन सी मस्ट बी फेसिंग प्रॉब्लम्स, क्योंकि जब वो पैसे अर्न नहीं करेगी तो उसको प्रॉब्लम्स आएगी। तो ये जो वर्क है, फार्मिंग एक्टिविटी जो है, दैट इज इरेगुलर। लैक ऑफ रेगुलरिटी, यानी कि वो पूरे साल 12 मंथ्स उसको काम मिले होते हैं, 12 मंथ्स वो 8:30 से 4:30 फार्मिंग एक्टिविटी में इंगेज होती है, नहीं ऐसी बात नहीं है। बिकॉज हमारा जो फार्मिंग होता है दैट इज सीजनल इन नेचर, हमारे यहाँ जो फार्मिंग होती है वो सीजनल है, मतलब ऐसा फार्मिंग एक्टिविटी होता है जो कि जिसमें कि पूरे साल में ओनली 4 to 5 months ही फार्मर्स आर इंगेज्ड इन फार्मिंग एक्टिविटीज, बाकी के जो 6 months होते हैं दे हैव नथिंग टू डू, है ना। तो ये कंडीशन जो है वो हमारे फार्मिंग में प्रिवेल करती है। Now I am transplanting the paddy. When the plants have grown a bit, Ramalingam will call us again for weeding and then finally once again for harvesting. So at present what is he doing? He is transplanting the paddy. We have discussed this transplantation in history also. If you try to remember, जब हम लोग महाजनपद के बारे में पढ़ रहे थे कि कैसे महाजनपद जो थे वो बहुत पावरफुल बन गए, तो उसके बारे में बहुत सारे चेंजेस आए थे लाइफ में लोगों के, और एक जो मेजर चेंज आया था दैट वाज अबाउट दिस कल्टीवेशन ऑफ पैडी। जैसे पैडी के कल्टीवेशन में क्या होता था, पहले सीड्स को ऐसे ही स्कैटर कर दिया जाता था और फिर उसमें से प्लांट्स ग्रो कर जाते थे, तो इन दैट सिचुएशन व्हाट हैपेंड कि प्लांट्स के बीच का डिस्टेंस नहीं मेंटेन होता था, इट वाज वेरी डिफिकल्ट टू मेंटेन द डिस्टेंस बिटवीन द प्लांट्स ऑफ पैडी। तो उससे क्या होता था कि पैडी का प्रोडक्शन में कम आता था, जैसे बहुत पास पास दो प्लांट्स हो गए तो फिर उनका ग्रोथ प्रॉपर नहीं हो पाएगा, तो इससे क्या होता था कि आउटपुट कम हो जाता था। तो उस समय ये स्टार्ट हो गया था जब महाजनपद आए थे कि पहले तो उसको ट्रांसप्लांट कर दिया, पहले तो उसको सीड को स्कैटर करके उसको ग्रो करने दिया जाता था, जब वो छोटे छोटे सैपलिंग्स उसमें से आ जाते थे तब क्या किया जाता है, दिस इज़ ट्रांसप्लांटेशन, जो कि अभी भी हमारे यहाँ फॉलो होता है। जब सीड्स में से सैपलिंग्स आ जाते हैं तो उसको रूट के साथ वहाँ से निकाल लिया जाता है, ठीक है, और फिर उसको फिर से ट्रांसप्लांट करते हैं इक्वल डिस्टेंस पे, ताकि सो दैट हर जो भी हमारे प्लांट हैं उन सबको प्रॉपर डिस्टेंस मेंटेन हो उनके बीच में, और उनका ग्रोथ प्रॉपर हो और उनसे ज़्यादा से ज़्यादा हमें पैडी मिल सके, ज़्यादा से ज़्यादा वो सीड्स जो हैं वो प्रोड्यूस कर सके। तो दिस इज़ कॉल्ड ट्रांसप्लांटेशन। तो ट्रांसप्लांटेशन में क्या होता है, जो सैपलिंग्स आए हैं उनको रूट के साथ निकाल करके दूसरी जगह उनको फिर डाला जाता है, सो किया जाता है, ओके, दिस इज ट्रांसप्लांटेशन। तो एट प्रेजेंट तुलसी इज डूइंग ट्रांसप्लांटिंग, और जब ट्रांसप्लांटिंग हो जाएगी तो फिर क्या करेगी, फिर तुलसी को व्हेन अगेन रामालिंगम विल कॉल तुलसी फॉर वीडिंग। वीडिंग क्या हुआ, जो जब जैसे मेन क्रॉप जो है वो पैडी है, बट व्हाट हैपेंस कि जब सॉइल को सनलाइट मिल रहा है, वाटर मिल रहा है, तो ऐसे कंडीशन में क्या होते हैं, बहुत सारे अनवांटेड प्लांट्स, अनवांटेड ग्रास, ये सारी चीज़ें जो वो हैं वो भी ग्रो कर जाती हैं मेन क्रॉप के साथ, पैडी के साथ। तो जब अनवांटेड क्रॉप्स जब ग्रो करती है तो उसके कारण क्या होता है,
पैडी के क्रॉप पे असर पड़ता है, क्योंकि जो सॉयल की फर्टिलिटी है उसको वो यूज़ करती है, जो अनवांटेड प्लांट्स हैं, अनवांटेड ग्रास है, तो उनकी उनको हटाने का काम भी होता है। तो उसके लिए उसे हम वीडिंग कहते हैं। तो वीडिंग के लिए भी तुलसी को बुलाया, तुलसी जैसे अदर जो लेबरर्स हैं उनको बुलाया जाता है। तो अभी ट्रांसप्लांटिंग हो रही है, देन वीडिंग के लिए बुलाया जाएगा, और लास्ट में फिर हार्वेस्टिंग के समय इनको बुलाया जाएगा, फसल को काटना, हार्वेस्टिंग इज काटना। तो ये सारे दीज आर द एक्टिविटीज़, जब ये होते हैं तब तुलसी इंगेज होती है, तब तुलसी को काम मिलता है और पैसे मिलते हैं। ओके, वी विल कंटिन्यू विद द स्टोरी ऑफ तुलसी इन द नेक्स्ट क्लास।